मेरे प्यारे बहन भाई और मित्रों, कैसे हो आप? आज हम बात करने वाले हैं हब्बे नज़ला के बारे में। इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, तुम आप पूरी जानकारी जानने वाले हो। चलिए दोस्तों फिर स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यह आपका नज़ला ठीक कर देगा यह प्रोडक्ट। दोस्तों इसी के साथ साथ यह आपका जुकाम भी ठीक कर देगा। दोस्तों इसी के साथ साथ यह प्रोडक्ट आपकी खांसी को भी ठीक कर देगा। और इसी के साथ साथ दोस्तों जो नज़रे के जरिए जो सर दर्द होता है उसको भी ये आसानी से ठीक कर देगा। और इसी के साथ साथ दोस्तों जो गले में खराश होती है नज़ले के चलते चलते, उसमें भी आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हो। या फिर दोस्तों पुराने से पुराना नज़ला हो गया हो, उसमें भी दोस्तों आप इसका यूज़ कर सकते हो। या फिर पुराने से पुराना नज़ला पक जाना, उसमें भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। या दिमाग से बदबू आना नज़ले के चलते चलते, उसमें भी आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हो। और इसी के साथ साथ दोस्तों यह जो नज़ले के साथ जो बलगम आता है को निकाल कर बाहर करता है। और इसी के साथ साथ दोस्तों यह सांस की नलियों व उसके भीतर झिल्ली की सूजन को दूर करता है। जी हाँ दोस्तों, यह प्रोडक्ट। और इसी के साथ साथ दोस्तों अगर किसी को नज़ला हो रहा हो, पुराने से पुराना या नए से नया नज़ला हो रहा हो, उसमें भी आप इस प्रोडक्ट को यूज कर सकते हो। मेरे प्यारे बहनों भाइयों, आपको दो बात विशेष रूप से ध्यान रखनी है। नंबर 1, अगर आप इस प्रोडक्ट का यूज कर चुके हैं और आपको कोई भी परेशानी या किसी भी तरह का अन्य साइड इफेक्ट दिखा है तो घबराए नहीं, तुरंत इस प्रोडक्ट को लेना बंद कर दे और अपने डॉक्टर से संपर्क करें। नंबर 2, किसी भी प्रकार की अन्य मेडिसिन या किसी भी अन्य प्रकार का कोई भी प्रोडक्ट अपने डॉक्टर के सलाह के नहीं लानी चाहिए, क्योंकि मरीज की, पेशेंट की उम्र अकॉर्डिंग अंदर बॉडी में क्या चल रहा है, क्योंकि दोस्तों हर आदमी के अंदर अलग अलग हार्मोन्स होते हैं। उनके हार्मोन्स के ऊपर, उनकी उम्र के ऊपर, उनके वजन के ऊपर, उनकी जांच करवाने के बाद डॉक्टर दवाइयां देता है। इसलिए दोस्तों पहले अपने डॉक्टर से परामर्श यानी कि संपर्क करें, क्योंकि दोस्तों जान है तो जहां है, वरना सब मिट्टी समान है। तो दोस्तों थी हब्बे नज़ला की फुल इन्फॉर्मेशन, फुल जानकारी। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज्यादा शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद। चेतावनी, इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।